तो गाइज अगर आपके पास भी बोया का माइक्रोफोन है एंड इसमें आपको एक्स्ट्रा नॉइज का प्रॉब्लम आता है तो इस वीडियो को देखो, बिकॉज इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो इस वीडियो को बनाया मेरे फ्रेंड ने, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो उसके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस कुछ इसी टाइप का नॉइज़ आता था मेरे वीडियो में। मैं जब भी वीडियो बनाता था तब इस टाइप का नॉइज़ आता था, पर अभी नहीं आता है। ठीक है, तो क्यों नहीं आता है, क्यों आता है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस क्या आपका भी माइक में ऐसे कुछ सड़सड़ाने का आवाज़ आता है? तो ठीक है, एक्चुअली मैंने जब माइक खरीदा था मार्केट में, वहाँ पे मैंने टेस्ट किया तो बहुत बढ़िया मुझे इसका जो साउंड का क्वालिटी लगा। ठीक है, मैंने घर आके एक दो वीडियो बनाए, मैं काफ़ी खुश था इस माइक के रिज़ल्ट से। ठीक है, उसके बाद कुछ दिन बाद मुझे इस माइक से कुछ सड़सड़ाने का आवाज़ आने लगा। ठीक है, तो मुझे लगा इस वायर जो माइक का ये बहुत ज़्यादा लेंदी है, तो हमको लगा माइक में कहीं जैसे वायर में कहीं पे गड़बड़ी होगा। ठीक है, इसीलिए आ रहा होगा। तो फिर मैंने हिला उला के देखा माइक को। ठीक है, तो भी कोई फिक्स नहीं हुआ। ठीक है, बीच बीच में ऐसे कभी आता था नॉइस और कभी नहीं आता था नॉइस, कभी बहुत अच्छा रिकॉर्ड होता था, कभी नहीं होता था। मैं समझ में नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। ठीक है, तो मैं वैसे वीडियो बनाता था, काफ़ी बार अच्छा बन जाता था वीडियो, फिर ऑडियो क्वालिटी ख़राब हो जाता था, जिसकी वजह से काफ़ी डिस्टर्बेंस हो रहा था। ठीक है, तो मैं सोचा माइक यूज़ करना छोड़ देता हूँ, मोबाइल का जो इंटरनल माइक है उसी से मैं वीडियो बना लेता हूँ। ठीक है, तो कुछ दिन तक मैंने इसको माइक को यूज़ करना छोड़ दिया। उसके बाद मैं अपना मोबाइल का जो इंटरनल माइक है उसी से मैं वीडियो बनाता था, उसी से ऑडियो रिकॉर्ड होता था। ठीक है, तो घर में जब वीडियो बनाता था तो चल जाता था, लेकिन जब मार्केट जाता हूँ ना तो आसपास का जितना नॉइज़ है वो सारे नॉइज़ कैप्चर होते थे, जिसकी वजह से जो है मुझे काफ़ी डिस्टर्बेंस होता था। तो मैंने सोचा कि क्या किया जाए, नया माइक खरीदा जाए। अभी हाल फिलहाल में इस माइक को लें, फिर इसको वेस्ट करके नया माइक खरीदना, तो मतलब बोला कुछ दिन रुक जाता हूँ, उसके बाद जब पैसा होगा तो खरीद लेंगे कोई बढ़िया वाला माइक, कोई सस्ता माइक नहीं खरीदेंगे। ठीक है, तो उसके बाद मैंने इस माइक को यूज़ करना बंद कर दिया। ठीक है, फिर मैंने हाल फिलहाल में रील्स बनाने के लिए इस माइक को यूज़ किया, ऐसे ही जस्ट रखा हुआ था तो मैंने यूज़ किया, तो काफ़ी अच्छा ऑडियो क्वालिटी मुझे मिला। ठीक है, तो मैं सोचा मैं रील्स जब बनाता हूँ तो ऑडियो क्वालिटी सही आता है, यूट्यूब वीडियो बनाता हूँ तो ऑडियो क्वालिटी क्यों ख़राब होता है। तो फिर मैंने नोटिस किया कि मैं रील्स ऐसे वर्टिकली बनाता हूँ और यूट्यूब वीडियो ऐसे हॉरिजॉन्टली बनाता हूँ। ठीक है, तो हो सकता है उसका जो प्लग करते हैं माइक का जो भी जैक होता है, कोड होता है, उसको मैं प्लग करता हूँ अपने मोबाइल पे, तो हो सकता है वहाँ पे प्रॉब्लम हो। तो मैं उसको फिक्स करने के लिए उसको ऊपर नीचे ऐसे दाएं बाएं हिला के देखा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, साउंड क्वालिटी वही था जब भी मैं यूट्यूब वीडियो बनाता था। ठीक है, तो फिर मैं अभी यूट्यूब वीडियो बनाने बैठा तो फिर वही आवाज़ आ रहा था, सड़सड़ सड़सड़। तो मैंने सोचा ऐसा क्यों, जब रील्स बनाता हूँ तब ऐसा साउंड नहीं आता, यूट्यूब वीडियो बनाता हूँ तभी ऐसा क्यों साउंड आता है। ठीक है, तो मैंने देखा कि मेरे जो लैपटॉप है ना सामने रखा हुआ है। ठीक है, अचानक से दिमाग में आया कि लैपटॉप तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मे भी इसके वजह से कुछ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो मैं लैपटॉप के ऊपर ऐसे मोबाइल रख के वीडियो बना रहा था। ठीक है, रिएक्शन वीडियो बना रहा था, तो लैपटॉप में वीडियो प्ले कर रहा था और मोबाइल को ऐसे लैपटॉप के ऊपर रख दिया और ये रिकॉर्ड कर रहा था, तो काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आने लगा। ठीक है, तो फिर मैंने सोचा लैपटॉप से दूर जाके वीडियो बनाते हैं, तो मैं लैपटॉप से दूर चला गया, फिर मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया तो ऑडियो क्वालिटी काफ़ी बेहतर था। मैं फिर लैपटॉप के सामने आके बैठ गया तो फिर वही हाल हुआ, सर आवाज़ करने। तो जिसकी वजह से मुझे पता चला कि जो मेरा जो फेस का डायरेक्शन है और ये जो मेरा मोबाइल जो भी डिवाइस मैं यूज़ कर रहा हूँ वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, वो लैपटॉप के सामने या लैपटॉप के ऊपर है, तो उसकी वजह से आ रहा है। ठीक है, तो मेरा इससे सस्ता सा माइक है। ठीक है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो, लेकिन मैं जब भी ऐसे लैपटॉप के सामने जाता हूँ तब भी ऐसे साउंड आ रहा था। तो इसके वजह से मुझे पता चला कि मैं इलेक्ट्रॉनिक चीज़ या मैग्नेटिक फील्ड वाले चीज़ के सामने जब भी जा रहा हूँ तभी इस माइक से वैसे आवाज़ आ रहा है। बाकी अभी आप ऑडियो सुन सकते हैं कैसा रिकॉर्ड हो रहा है। ठीक है, तो गाइस मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ लैपटॉप से काफ़ी दूर हूँ, तो मेरा ऑडियो क्वालिटी जो आप सुन सकते हैं काफ़ी बढ़िया आ रहा होगा। ठीक है, और मैं अभी चलिए दिखाता हूँ आपको लैपटॉप के सामने जाके क्या डिफरेंस आता है इसका ऑडियो क्वालिटी में। ठीक है, तो ये मैं आ चुका हूँ लैपटॉप के सामने और सुन सकते हैं कुछ सड़सड़ाने का आवाज़ आ रहा है आपके सामने। ठीक है, तो इसी नॉइज़ के बारे में तब से मैं बता रहा था कि अगर आपके सामने ऐसा कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक या मैग्नेटिक फील्ड वाला डिवाइस हो तो उससे आपका माइक में डिस्टर्बेंस आ सकता है। ठीक है, जैसे कि मेरा ये माइक और जो मोबाइल रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जो भी डिवाइस है मेरे पास, ये अभी लैपटॉप के जस्ट सामने है। मैं यही गलती करता था यूट्यूब वीडियो बनाने के टाइम पे, मैं अपना माइक को इसी लैपटॉप के सामने रखता था, मतलब यही कॉलर में लगा के और लैपटॉप के सामने बैठ के वीडियो बनाता था, जिसकी वजह से ये मेरा जो सस्ता सा माइक है वो काम नहीं कर रहा था। ठीक है, तो ये था मैंने प्रॉब्लम, इसको मैंने फाइंड आउट कर लिया। ठीक है, तो अभी मेरा माइक ठीक है, तो अभी इस माइक से मैं भी रिएक्शन वीडियो वगैरह तो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि ऐसे लैपटॉप को सामने रख के बनाना पड़ता है, तो जिसके वजह से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है। बाकी ऐसे नॉर्मली यूट्यूब वीडियो और ब्लॉगिंग वगैरह के लिए ठीक है ये मेरा माइक। ठीक है, तो अगर आपके भी
ऑडियो क्वालिटी में ऐसा कुछ नॉइज़ आता है तो आप लोग एक बार ध्यान से चेक कर लीजिए कि आपके आमने सामने ऐसे कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और या फिर मैग्नेटिक डिवाइस ऐसा कहीं पे रखा ना हो, मतलब आपके जो फेस का डायरेक्शन है वहाँ पे आमने सामने कोई ऐसा इलेक्ट्रॉनिक या मैग्नेटिक डिवाइस ना रखा हो, ठीक है। तो अब बताओ कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा ना? अगर अच्छा लगा हो तो उसके चैनल स्टूडियो प्रो को, मतलब मेरे फ्रेंड के चैनल स्टूडियो प्रो को सब्सक्राइब कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो एक लाइक जरूर से कर देना और सब्सक्राइब करो ना करो आपकी मर्जी है। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।